हेलो गाइस, मैं हूं सुबह, आपका दोस्त, और ये है मेरा चैनल ट्रू टेक्निक। मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जाके सब्सक्राइब कर दीजिए, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिए। वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिए, और कमेंट करके बताइए कैसा लगा आपको ये वीडियो। आज हम करेंगे बोAt हेडफोन का अनबॉक्सिंग, जो कि मैंने अमेज़ॉन से परचेज़ किया था। चलिए पैकेट को ओपन कर देखते हैं। हेडफोन देखने में बहुत ही सुंदर है, रेड कलर में है, स्टाइलिश है, मुझे तो बहुत पसंद आया। इसके साथ आपको एक्स्ट्रा ईयरबड्स भी मिल रहा है। इस हेडफोन के साथ आपको 1 ईयर का वारंटी कार्ड भी मिलता है। ये हेडफोन मैंने अमेज़ॉन से 499 रुपीज़ में लिया था। बहुत ही बढ़िया हेडफोन है। इस हेडफोन का मैंने साउंड सुना है, बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट बेस है इसमें। इसमें 3.5 हेडफोन जैक गोल्डन कलर का दिया गया है, और इसका माइक्रोफोन बहुत ही अच्छी क्वालिटी का दिया गया है। अगर आपको ये हेडफोन पसंद आया तो आप ये अमेज़ॉन से परचेस कर सकते हैं।